बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम बनाने जा रहे हैं आज स्टर फ्राई चिकन। 1 पाउंड चिकन है हमारे पास, बोनलेस है। थोड़े से हमने मसाले लिए हैं, इसमें पिसी लाल मिर्च है, ज़ीरा है पिसा हुआ, काली सिया मिर्च है हमारे पास थोड़ी सी, हल्दी पाउडर है और चाट मसाला पाउडर है, थोड़ा सा नमक है, हरी मिर्चें हैं, शिमला मिर्च है, 3 जवे लहसुन के, इसको क्रश करेंगे, हाफ़ लीमू है। प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक फ्राई पैन ले लें, जो लहसुन लिया है उसको छील कर इस तरह से क्रश कर लें। तेल में इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है, स्टर फ्राई में बहुत अच्छा लगता है हरी मिर्च के साथ लहसुन। ऑलिव ऑयल है हमारे पास, थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डालेंगे। अब इसमें जाएगा हरी मिर्च, लहसुन, थोड़ा सा गोल्डन होने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे चिकन को। पिसी लाल मिर्च आपको अपने टेस्ट के हिसाब से लेनी है, मैंने हाफ़ टी स्पून से थोड़ी सी ज़्यादा ली है। चाट मसाला हाफ़ टी स्पून है, 1/4 टीस्पून सिया मिर्च का पाउडर है, 1/4 टीस्पून हल्दी है, 1 टीस्पून भर के ज़ीरा है पिसा हुआ, नमक हाफ़ टी स्पून है। हल्का सा गोल्डन हो जाए तो फिर इसके बाद हम इसमें चिकन को ऐड करेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी चिकन को। टीस्पून डालूंगी मैं इसमें अदरक पेस्ट, टेन मिनट्स का टाइमर लगा लें। छोटी छोटी गोटियाँ काट ली, 10 मिनट्स में ये हो जाएगी। जब चिकन हल्की सी कलर चेंज कर लो तब इसमें मसाले जाएंगे। मैं ऐड कर दूंगी इसमें सारे मसाले। इंस्टेंट चिकन है, क्विक एंड इजी रेसिपी है इसकी। इसमें आप कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, हरी प्याज, शिमला मिर्च, जो भी आपको सब्ज़ियाँ पसंद हो। अब इसमें मैं आधा नींबू निचोड़ दूँगी। हाफ लेमन दिया था मैंने, इसको निचोड़ा। पाँच मिनट के लिए इसको ढक दूँ। इसमें जाएगी शिमला मिर्च, टोमेटो सॉस डालूँगी इसमें मैं 3 टेबलस्पून।
अब इसको मीडियम फ्लेम पे करके 5 मिनट में डिश आउट कर लेंगे। 5 मिनट्स के अंदर ये हो जाएगी। चिकन हमारी डन है। अब इसको हम डिश आउट कर लेंगे। वाइट राइस के साथ खाएं इसको आप, या स्पैगेटीज़ के साथ खाएं, दोनों के साथ ये मज़े की लगती है। चिकन हमारी डन है। स्टर फ्राई चिकन बनाई है हमने शिमला मिर्च के साथ, वाइट राइस के साथ इसको निकाला है एक डिश में। बना के ज़रूर देखिएगा। पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।